क्या तुमने कभी सोचा है हमें हिचकी क्यों आती है? हिचकी आते ही सब बोलते हैं तुम्हें कोई याद कर रहा है, लेकिन क्या सच में इसके पीछे कोई लॉजिक है? अगर 10 हिचकियाँ आईं, तो क्या 10 लोग याद कर रहे हैं? और अगर लगातार हिचकी आए तो कोई ऑब्सेस्ड है क्या? सच ये है ब्रो, हिचकी का ना प्यार से कोई कनेक्शन है ना यादों से। ये एक्चुअली बॉडी का एक छोटा सा ग्लिच है। हिचकी तब आती है जब तुम्हारा डायफ्राम मतलब लंग्स के नीचे वाली मस्कल अचानक कंट्रैक्ट हो जाती है। जैसे ही डायफ्राम झटका लेता है तुम्हारी सांस अंदर जाती है और उसी मोमेंट पर वॉइस बॉक्स बंद हो जाता है। और जो हिक वाली आवाज आती है ना, वो एक्चुअली तुम्हारी बॉडी का लैग है। और हिचकी ज्यादातर तब आती है जब तुम बहुत जल्दी जल्दी खाते हो, ज्यादा कोल्ड ड्रिंक पी लेते हो या फिर हवा ज्यादा अंदर चली जाती है। मतलब ये तो तुम खुद ही क्रिएट करते हो तुम। पर सच बता, आज भी हिचकी आते ही तुम सोचने लगते हो ना, कौन याद कर रहा है? ऐसे और रिलेटेबल फैक्ट्स के लिए फॉलो कर लो, वरना हिचकी आती रहेगी।